इंग्लिश में इस पौधे को मिल्क बुश बोलते हैं एंड हमारे यहाँ बिहार में इसे सुजुई बोलते हैं। प्लीज़ कमेंट करना आपके यहाँ इसे क्या बोलते हैं। हेलो, वेलकम बैक टू माय न्यू ब्लॉग। मैं आज आप सबके साथ एक घरेलू नुस्खा शेयर करने वाली हूँ। एक्चुअली मौसम में बहुत ही अजीब सा मौसम हो रहा है, कभी सर्दी कभी बारिश, धूप। मतलब बच्चों को बहुत ज़्यादा सर्दी ज़ुकाम हो रहा है। मेरी बेटी को बहुत ज़्यादा सर्दी ज़ुकाम हो गया है। मैं अभी घर पे ये वाला नुस्खा ट्राई कर रही हूँ एंड वो बहुत ही अच्छा काम कर रहा है। ऐसे को बहुत ज़्यादा सर्दी ज़ुकाम हो गया। मेरी बेटी भी 18 महीने की है एंड छोटे बच्चों के लिए ऐसा मौसम मतलब बहुत ही डिफ़िकल्ट हो जाता है। कभी सर्दी, कभी बुखार, कभी खांसी, बारिश धूप का मौसम है ना, इसलिए। ज़्यादा बातें नहीं करते हैं, वीडियो को करते हैं स्टार्ट। ये है मिल्क बुश एंड हम लोग इसे घर में, हमारे यहाँ बिहार में इसे सुजुई भी बोलते हैं। आज हम सुजुई के पत्ते से ही बनाने वाले हैं ये होम रेमेडी। पहले हम लोग एक पैन को गरम करेंगे एंड पैन जब गरम हो जाए तो उस पर ये सुजुई के पत्ते को अच्छे से धो लेंगे एंड धो के उसे तवे पे गरम करेंगे। इसे तब तक पकाएंगे जब तक कि ये सॉफ्ट ना हो जाए। इसे दोनों साइड से उलट के पका लेंगे। जब ये पक जाएगा ना तो एकदम सॉफ्ट सा हो जाता है एंड एकदम मतलब इसमें से हल्का हल्का पानी दबाने से पानी देता है। इसे जब ये पक जाएगा, एकदम सॉफ्ट हो जाएगा। जैसे देखो आप, ये भी सॉफ्ट हो गया, एकदम पक गया है। अभी से हम एक बर्तन में निकाल लेंगे एंड गैस ऑफ कर देंगे एंड थोड़ा सा ठंडा होने देंगे इसको। जब थोड़ा सा ये ठंडा हो जाएगा ना, तब फिर मैं एक कटोरी लेकर के इसे धीरे धीरे, तो ठंडा हो जाए तब धीरे धीरे हाथों की मदद से इसे इसका रस निकाल लेंगे। ऐसे देख सकते हो, ये मैंने कटोरी लिया। थोड़ा गरम गरम में निकलता है, ज़्यादा ठंडा नहीं करना है, थोड़ा ही ठंडा करना है। ज़्यादा ठंडा हो जाएगा तो फिर इसका रस नहीं निकलेगा। थोड़ा सा ठंडा, बस हल्का ठंडा ताकि हाथ सह सके, हाथ जले ना। बस इसे मैं ऐसे सॉफ्ट सा हो गया है, इसे अभी मैं निकाल लेती हूँ इसका सारा रस। ऐसे ज़्यादा ठंडा हो जाने के बाद भी इसका जूस फिर नहीं निकलता है, तो इसे थोड़ा गर्म गर्म ही एकदम निकालना पड़ता है। अगर ज़्यादा ठंडा हो गया तो फिर नहीं निकलेगा। एंड अब इसमें हम थोड़ा सा काला नमक ऐड करेंगे एंड इसे बच्चे को गरम गरम ही देना है। काला नमक ऐड करेंगे एंड अगर देसी घी आपके पास हो तो बहुत ही अच्छा है। एंड अगर देसी घी नहीं है तो आप इसमें कोई भी गाय का घी मिक्स कर सकते हैं। ये देखो, हमने इसे मिक्स किया एंड अब इसे मैं जा रही हूँ अपनी बेटी को पिलाने। इसका टेस्ट भी उतना अजीब नहीं होता, बहुत ही टेस्टी होता है। मतलब एकदम सौंधा सौंधा सा लगता है। बच्चे इसे अच्छे से आराम से पी लेंगे। दवाई टाइप का इसका टेस्ट नहीं आता, इसलिए कोई बिना, आप देख सकते हैं उसे कितना मज़े लेके इसको टेस्ट कर रही है। A few moments later. आई होप आप सबको ये नुस्खा अच्छा लगे एंड अगर ये नुस्खा अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करें। एंड हाँ, अगर आप बड़े भी हैं और आपको सर्दी ज़ुकाम हो गया है तो आप बड़े भी इस नुस्खे को ट्राई कर सकते हैं। बड़े लोगों पे भी डेफिनेटली वर्क करता है। मुझे भी कभी कभी सर्दी ज़ुकाम हो जाता है तो मैं भी इसे ट्राई करती हूँ एंड मुझे बहुत ही फ़ायदा करता है। बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में।